Hello, my dear students, my friends, my colleague, you're all welcome to Fatima Akhil's Knowledge Hub. Dear students, today we shall begin our fourth module of spoken English. Yes, it's quite late, I'm sorry for that, but then, you know, one thing I have hoped from you guys is you have been continuously in practice. Remember, if you want to make our English fluent, if you want to speak in an impressive manner, we have to keep on practicing. Without practicing, we would not be able to master the tricks and the tonings, the accent, the pronunciations. So remember, practice makes us perfect. So let's quickly begin. Well, today we're going to learn about the casual conversations we have with our friends, our family. Nothing formal, okay? These are just the informal sentences, words and phrases that we make use of in our daily conversation, our daily routines, our daily arguments. You know, when you're gisting with your friends, when you're chatting, these are the kind of simple sentences and short phrases. You know, these sentences are very important because the way you speak your mother tongue, be it Hindi or any other language, you're very used to these words and phrases. You say them very casually. In the same way, we shall practice these in English. Remember, our own aim is to speak fluent English. We don't need to be grammatically very correct. No. But the meaning has to be understood. You have to speak clearly. You have to use the words in a clear manner that you are being understood. And using these will take you a step further in spoken English, because the more we speak, the more we practice, the more fluency we have. So let's quickly begin. Okay, now let's begin with two important sentences. When do you wake up? When do you get up? Okay, the two sentences here, we have used the verb wake, and in the second one, get. Now let's understand the difference between wake up and get up. We often get confused with this, so let's understand the difference. The first one, wake up. Wake up means open your eyes but still on bed. Okay, for example, maybe you put on in an alarm, your alarm rings on around 4 a.m. and you open your eyes. That means you are awake, you have woken up, but you're still on bed. Don't forget that. Now, get up. That is, you get out of bed. You get off from your bed, you walk, you go, you wash, you freshen up, you brush your teeth. Okay, that is when we are using the word get. So when do you wake up means when you open up your eyes, when you're awake. And when do you get up means when you leave your bed. Now the next one is no way. For example, you're asked that 6 a.m. in the morning, you have to get up, get dressed and go for some exercise. And you just simply answer that, matlab hi nahi baithta. You know, out of irritation, matlab hi nahi baithta. So in English, you can express that as no way. Okay. Next one is, are you kidding me? Someone tells you that you have failed an exam and you're like, oh my God, I did very well in that exam. Mazaak kar rahe ho kya? Okay. Mazaak kar rahe ho kya? That means, are you kidding me? Another one is, really? That means, sach mein? What's wrong with you? What's wrong with you? Kya hua tumhe? Okay, we're not going to translate the word wrong as galat. Okay, no. This simply means kya hua tumhe? Maybe your friend is sitting very upset and you're like, kya hua tumhe? So you can easily ask, what's wrong with you? There's nothing like that. This means aisa kuch nahi. Then we have four simple phrases here. Just a moment, just a second, just a minute, we'll be right back. For example, someone's calling you and you're just going, you will be right back. So you quickly say, abhi aati hoon, abhi aa rahi hoon, ek minute mein aa rahi hoon.
बस आई. ओके, व्हेन यू यूज सिंपल कैजुअल वर्ड्स लाइक दिस इन इंग्लिश वी कैन यूज देम एज जस्ट अ मोमेंट, जस्ट अ सेकेंड, जस्ट अ मिनट, विल बी राइट बैक. ओके, ट्राई एंड मेक यूज ऑफ दिस, यू विल रियली फील नाइस व्हेन यू आर मेकिंग यूज ऑफ दम. देन वी हैव लकी यू, और यू आर सो लकी. यू नो समथिंग गुड हैपन्स टू योर फ्रेंड एंड यू आर लाइक कितनी अच्छी किस्मत है या तुम्हारी किस्मत अच्छी है, सो यू लाइक यू आर सो लकी. ओके, और लकी यू, ट्राई एंड यूज दम. देन वी हैव माइंड योर ओन बिजनेस, अपने काम से काम रखो. ठीक है, अपने काम से मतलब रखो, डोंट इंटरफेयर. यू नो सम पीपल आर लाइक नोजी, दे कम एंड इंटरफेयर इन एवरीथिंग यू आर डूइंग, सो यू आर लाइक माइंड योर ओन बिजनेस. ओके, इट सीम्स रियली कूल, ट्राई एंड मेक यूज ऑफ दीज सेंटेंसेस, दे आर इंटरेस्टिंग. नाउ लेट्स सी सम मोर बट शॉर्टर सेंटेंसेस. ओके, लेट्स सी, लेट्स सी, लेट्स सी इज अ फ्रेज दैट इज यूज्ड फॉर फ्यूचर टेंस, मतलब आगे का देखा जाएगा, देखेंगे, चलो देखते हैं. ठीक है, इस तरह से जब हम कहते हैं थोड़ा आगे की बात, मतलब आगे होने वाला जो है, सो देखेंगे, चलो देखते हैं, लेट्स सी. देन वी हैव कम, लेट्स गो, चलो चलते हैं. सी यू सून, जल्दी मिलेंगे. वन मोर थिंग, और एक बात. आप बात कर रहे हैं अपने फ्रेंड से, डिस्कशंस कर रहे हैं, कन्वर्सेशन ख़त्म हो गया है, सडनली आपको एक बात और याद आती है, लाइक और एक बात सुनो. सो वन मोर थिंग, नाउ समवन आस्क्स यू के रूम में कितने लोग हैं, सो यू लाइक नोबडी और नो वन, मतलब कोई नहीं. ऑल्सो यू कैन आंसर समबडी, समवन, मतलब कोई है. ओके, देन वी हैव आई डोंट कॉल, आई डोंट रिकॉल और आई डोंट रिमेंबर. आई डोंट रिकॉल और आई डोंट रिमेंबर, दिस मीन्स याद नहीं. यू कैन यूज रिकॉल, रिमेंबर, दीज आर टू वर्ड्स, दे सिनोनिम्स, यू कैन मेक यूज ऑफ दम. देन वी हैव सम अदर टाइम, फिर कभी. You're with your friends and one of them invites you home to another home and you're like, I'll come some other time. Okay? Phir kabhi aayenge. It seems you're upset. Now the word seems, we have it in Hindi as aisa lagta hai. You're not sure about something. Pakka nahi hai. Aapko, aap bas soch rahe ki shayad, you know, aisa lagta hai. It seems you're upset. Aisa lagta hai ki aap dukhi hai. Hai na? It seems. For what? किस लिए? Right? For what? किस लिए? From where? From where? कहाँ से? Where means कहाँ? So from where? कहाँ से? About what? About what? मतलब किस बारे में? For example, you're talking to your friends and suddenly one of them says के I have an important issue to discuss. तो आप पूछेंगे किस बारे में, सो यू कैन से अबाउट व्हाट, मतलब कहें कि किस बारे में बात करनी है. नाउ कुछ फ्रेजेस हैं, लेट्स लुक एट देम, दे आर आल्सो इंटरेस्टिंग. वी हैव फॉरएवर, दिस मींस हमेशा के लिए. दिस इज अ वर्ड वी मेक यूज ऑफ इट अ लॉट, वी कैन इजीली से फॉरएवर, हमेशा के लिए. देन वी हैव एट एनी कॉस्ट, एट एनी कॉस्ट, दिस मींस किसी भी कीमत पे. नाउ हम यहाँ पर कॉस्ट का डायरेक्ट मतलब नहीं निकालेंगे कि हम पैसे की बात कर रहे हैं, इट जस्ट मीन्स एक लिमिट दिखा रहे हैं हम कि चाहे कुछ भी हो जाए, किसी भी कीमत पे, आई विल हेल्प यू. ठीक है, आई विल डू समथिंग फॉर यू, दैट मीन्स एट एनी कॉस्ट. जब आपको कोई चीज़ बहुत दिल से चाह रही है एंड यू रियली वॉन्ट इट, यू कैन मेक यूज ऑफ दिस सेंटेंस. आई विल अटेंड योर वेडिंग एट एनी कॉस्ट, कुछ भी हो जाए, किसी भी कीमत पे, आई विल अटेंड योर वेडिंग. ओके, देन वी हैव टिट फॉर टैट, टिट फॉर टैट, मतलब जैसे को तैसा. नेक्स्ट वी हैव बिलीव मी और ट्रस्ट मी. बिलीव एंड ट्रस्ट आर सिनोनिम्स फॉर द वर्ड ट्रस्ट, एंड इसका मतलब होता है कि विश्वास करो, मतलब मुझ पर विश्वास करो, मुझ पर यकीन करो. इट मीन्स बिलीव मी और ट्रस्ट मी. बिहेव योर सेल्फ, बिहेव हमारे बिहेवियर से आता है. ठीक है, सो तमीज में रहो, दिस मीन्स मतलब अच्छे मैनर्स में रहो. बिहेव योर सेल्फ, दिस इज नॉर्मली लाइक अ कमांड, लाइक एन ऑर्डर गिवन, लाइक टीचर्स हैं हम स्टूडेंट्स, जब आप स्टूडेंट्स क्लास में शोर कर रहे होते हैं, यू मेकिंग नॉइज, वे लाइक बिहेव योर सेल्फ, मतलब तमीज में रहो. ओके,
एग्जैक्टली नाउ एग्जैक्टली के जो प्रोनंसिएशंस हैं आई वॉन्ट यू टू ऑब्जर्व इट्स एन एक्स देयर सो इट्स एग्जैक्टली नॉट एग एंड नॉट एग्ड एक्ट ओके एग्जैक्टली जो टैक की आवाज निकलती है उसमें टी की इट्स सॉर्ट ऑफ साइलेंट इट्स नॉट वेरी लाउड एग्जैक्टली दिस मीन्स बिल्कुल ओके जब आप हमें हाँ मिलाते हैं दैट ओके द टेस्ट वॉज वेरी गुड एंड यू नो यू वॉन्ट टू एड अ पॉजिटिव कमेंट एंड यू लाइक एग्जैक्टली ऑल्सो ये वर्ड यूज होता है जब हम किसी चीज़ की सिमिलैरिटी दिखाते हैं कि इट इज़ एग्जैक्टली द सेम मतलब बिल्कुल सेम है सिमिलर है नथिंग स्पेशल कुछ खास नहीं समवन आस्क्स यू हाउ वॉज योर डे डिड यू हैव एनीथिंग इंटरेस्टिंग हाउ डिड यू स्पेंड योर डे यू लाइक कुछ खास नहीं था सो नथिंग स्पेशल एक कैजुअल फ्रेज है ये रिसेंटली हाल में ही आप कोई बात बता रहे हैं कि रिसेंटली आप जब मीरठ गए थे घूमने तो वहाँ क्या क्या हुआ था या दिल्ली गए थे ओके सो रिसेंटली व्हेन आई ट्रैवल्ड हाल में ही जो ज़्यादा पुरानी बात नहीं है स्टे इनडोर्स अंदर रहो सी इनडोर्स हियर वी आर नॉट यूजिंग द वर्ड इनसाइड देखिए इनसाइड तो कहीं भी होता है इनसाइड किसी चीज़ के अंदर चीज़ों के लिए भी यूज़ होता है लेकिन जब हम ये वर्ड इनडोर्स यूज़ करते हैं वी मीनिंग अवर होम मेनली दैट स्टे इनडोर्स ओके मतलब घर में रहो अंदर रहो फॉर द टाइम बीइंग वी टॉकिंग अबाउट वक्त हम यहाँ टाइम डिस्क्राइब कर रहे हैं कि फिलहाल दिस मीन्स फॉर द टाइम बीइंग Got it, मतलब समझ गए फॉर एग्जाम्पल आपसे क्लास में हम पूछते हैं जब आपको हम पढ़ाते हैं कि डू यू अंडरस्टैंड यू कैन आंसर एज एस येस आई डू अंडरस्टैंड और got it, मतलब समझ गए हरी अप मीन्स जल्दी करो calm down सी calm की स्पेलिंग जो है इट इज calm But the L here is silent, so it's calm down. This means shant ho jao. That's enough. This means bas kaafi hai. Once more, ek baar aur. Okay? Ek baar aur. Once more. Maybe, that means shayad. Take care. Khayal rakhna. Let it be. रहने दो लेट इट बी एक बहुत कॉमन फ्रेज है फॉर एग्जाम्पल आप दो तीन दोस्तों में लड़ाई होती है एंड अब आप लोगों को वापस अपनी दोस्ती दोबारा सेटअप करनी है सो एक दूसरे को कहते हैं कि चलो रहने दो जो हो गया सो हो गया लेट इट बी ओके आप इन वर्ड्स को फ्रेजेस को यूज़ करें आपको खुद ही फील होगा कि वेन यू स्पीक इन देयर इज़ अ चेंज एक अलग सा इम्प्रेशन फिर आपका जाएगा सब पे कि आपने ये वर्ड्स जो इस्तेमाल किए हैं जो आप इनका यूज़ कर रहे हैं ठीक है आपकी इंग्लिश एक अलग लेवल पे पहुंच रही है आपके जो तरीका होगा आपके बोलने का सामने वाला जब आपको सुनेगा वो भी इम्प्रेस होगा उसे भी सीखने को मिलेगा ध्यान रखें आप औरों को भी आपको सुनना चाहिए आप औरों से भी सीखें कि वो कौन से वर्ड्स यूज़ करते हैं फ्रेजेस यूज़ करते हैं वो आप पिकअप करें एंड आप कंटिन्यूसली इन्हें प्रैक्टिस में रखें Trust me, in some time, in a while, okay, you will see the changes in your speaking. You will observe, you will feel it yourself. Ke haan, meri English mein ek change aayi hai. Okay? Now, next, humare paas ek aur interesting cheez hai. Let's learn to replace yes and no. Ab dekho, English ke do words hai, ye bahut common hai. Yes, no, matlab haan and na. Okay? Hum inhe sabse zyada use karte hain. एंड हमें ये लगता है कि हमने येस एंड नो बोल दिया तो हमें इंग्लिश आती है वो माई डियर फ्रेंड्स कलीग्स स्टूडेंट्स आपको ये चीज़ सीखनी है कि येस एंड नो से भी आगे है येस एंड नो तो सभी यूज़ करते हैं वट मेक्स यू डिफरेंट वट मेक्स यू मोर इम्प्रेसिव सो टुडे आई विल टीच यू सम वर्ड्स दैट कैन रिप्लेस येस एंड नो येस एंड नो यूज़ करने के बजाय आप कौन से वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं जिससे कि आपकी इंग्लिश और बेहतर अच्छी फ्लुएंट हो सकती है सो लेट्स क्विकली बिगिन हम पहले येस का देखेंगे
यस आई लाइक स्टडिंग. कोई आपसे एक सवाल करता है, डू यू लाइक स्टडिंग? आपने कहा यस. कुछ लोग कहेंगे यस, कुछ लोग कहेंगे यस आई लाइक स्टडिंग. बट इसमें कुछ इंटरेस्टिंग नहीं है. लेट्स मेक इट मोर कूल. आप कह सकते हैं ऑफ कोर्स आई एंजॉय स्टडिंग. ऑफ कोर्स, ठीक है, यस की जगह आप ये वर्ड यूज करें, ऑफ कोर्स आई एंजॉय स्टडिंग. अनदर वर्ड आप यूज कर सकते हैं एब्सोल्युटली. एब्सोल्युटली इंडिया विल विन द मैच. ये एक सिंपल सेंटेंस है. समवन आस्क्स दैट डू यू थिंक इंडिया विल विन द मैच, क्या आपको लगता है इंडिया मैच जीतेगा? एंड आपने कहा यस. There's nothing cool in it, right? So, लेकिन आप बोलो absolutely, ठीक है? That means that yes, for sure, बिल्कुल इंडिया जीतेगा. I would love to. Now, इसमें एक positive yes है कि आपसे कुछ पूछा गया कि can you help me? Will you help me? आपने कह दिया yes. इसमें कुछ जमता नहीं है ना, कुछ मज़ा नहीं आता. So, you can like, I would love to. एंड ये जो वुड है, हम इसे शॉर्ट करके खाली एक डी भी लिख सकते हैं आई के साथ. अब देखें नेक्स्ट सेंटेंस में है आई वुड श्योरली हेल्प यू. ये भी फुल वुड ही है एंड इसका भी एक यस ही मतलब निकलता है कि हाँ श्योरली मैं हेल्प करूँगी. ओके नेक्स्ट है श्योर. आप इस वर्ड को खाली भी यूज कर सकते हैं श्योर इन द प्लेस ऑफ यस. व्हाई नॉट, क्यों नहीं? ठीक है, आपसे कोई पूछता है कि क्या आप हमारे साथ चलेंगे? मे बी आपके फ्रेंड्स पार्टी में जा रहे हैं या किसी पिकनिक पे जा रहे हैं एंड आपने कहा यस yes. तो आपका वो यस yes भी इतना बोरिंग लगेगा. आप सिंपली कह सकते हैं व्हाई नॉट, मतलब क्यों नहीं, हाँ हाँ चलेंगे, क्यों नहीं. ओके सो ये वर्ड्स आप इंग्लिश की जगह, इंग्लिश में यस yes की जगह यूज करके देखें, आपको खुद ही अच्छा फील होगा. ओके एंड अच्छा इस सेंस में कि जब आप बोलेंगे एब्सोल्युटली, of course, sure, you will feel मतलब you will feel that something has grown, something is growing, the English in you is growing, you are moving a step further in improving your spoken English. Please, my dear friends, try and make use of these words. Now let's look at the no that someone asks you. Do you like coffee? यस कैजुअली आप एक नो बोल सकते हैं, नो सिंपल. बट लेट्स मेक इट मोर इंटरेस्टिंग. यू कैन से कॉफी डजंट सूट मी. कॉफी डजंट सूट मी. ओके डजंट यहाँ पर एक नो की ही जगह यूज हो रहा है कि नहीं, कॉफी मुझे सूट नहीं करती, शायद पीने से आपको प्रॉब्लम होती होगी. ओके ऑल्सो यू कैन से आई डिसलाइक कॉफी, मुझे कॉफी पसंद नहीं है. ये नो की जगह वर्ड यूज होता है डिसलाइक. ओके क्योंकि इसमें नेगेटिविटी है. आई रियली डोंट नो अबाउट द इशू. कोई इशू चल रहा है आपकी क्लास में, फॉर एग्जांपल दो दोस्तों के बीच में लड़ाई हो गई है एंड यू लाइक आपका तीसरा फ्रेंड पूछता है कि क्या तुम्हें पता है? आप कहते हो नहीं. अब खाली नहीं में अच्छा नहीं लगता, आप पूरा एक नई सेंटेंस बनाए. आई रियली डोंट नो अबाउट द इशू, मुझे उस इशू में कुछ नहीं पता. ठीक है, या मुझे बिल्कुल नहीं पता. देखिए आपकी हिंदी भी अगर आप इसे देखें तो ज़्यादा इंटरेस्टिंग है एक खाली नहीं के बजाय. सो आप इंग्लिश में कहें आई रियली डोंट नो, आई रियली डोंट वॉन्ट इट, आई डोंट रियली वॉन्ट टू गो, आई डोंट रियली एन्जॉय इट. ठीक है, ये वर्ड्स जो है ना रियली डोंट एंड डोंट रियली, ये बहुत सूटेबल होते हैं जब हमें नो की जगह यूज करना होता है. आई हैव नो आइडिया. ओके आई हैव नो आइडिया, मुझे कुछ नहीं पता या मुझे बिल्कुल नहीं पता, मुझे नहीं जानना या ठीक है. यू कैन यूज दीज वर्ड्स आई हैव नो. ओके आई हैव नो प्रॉब्लम, मतलब मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है. सो आप ये वर्ड्स फ्रेजेस यूज करके देखें, वर्ड्स भी फ्रेजेस भी. देन कुछ वर्ड्स हैं जिनको हम यूज कर सकते हैं प्रीफिक्स लगाकर, वो यस से नो बन जाते हैं. फॉर एग्जाम्पल कनेक्टेड, डिसकनेक्टेड. कनेक्टेड मतलब यस yes, आपका इंटरनेट कनेक्टेड है. देन आपसे कोई पूछता है कि आपका इंटरनेट कनेक्टेड है, इज योर इंटरनेट कनेक्टेड, आप एक नो के बजाय यूज करें डिसकनेक्टेड, मतलब कनेक्टेड नहीं है. लाइक डिसलाइक, श्योर नॉट श्योर. ओके सो आप देखें यस एंड नो के बजाय हम कितने सारे अलग अलग वर्ड्स यूज कर सकते हैं जो ज़्यादा इंटरेस्टिंग है. So dear, I want you to practice these words. They're really interesting.
they're important for you. For, you know, you want to improve your spoken English. You want to bring in a fluency. And you can only and only do that by practicing these such words, such phrases, such sentences. Put them in your daily conversation with whoever you are communicating. Try and make use of these words. You share knowledge, you gain knowledge. Whenever you make use of words, someone learns from you. And you also learn from others. So try and speak as much as you can. Okay? And before I leave, let me share an interesting quote with you. As the sun rises each day, you also have to rise every single day with a new energy, stronger willpower, hope to fly higher, and a passion to achieve success. So all my dear friends, family, colleagues, and students watching my videos, I really appreciate that you take your time, give priority, and watch them. What I pray for is that you do learn and pick out the best for yourselves. In any case, if you really want to learn more and you want to get some more interesting stuff, do subscribe and keep on watching Fatima Akhil's Knowledge Hub, where you gain knowledge of all kinds. Thank you so much and take care of yourselves.